बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, नज़ला ज़ुकाम और खांसी ये बदलते मौसम की आम बीमारियां हैं जो साल में तकरीबन हर शख्स को एक बार ज़रूर होती हैं। तो आज हम आपको घरों में इस्तेमाल होने वाले चंद ऐसे टोटके बताएंगे जो ऐसी किसी भी सूरत हाल में आपको बहुत फ़ायदा देंगे। तो आगे बढ़ने से कबल आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक करें और अगर अभी तक आप हमारे चैनल उर्दू लैब का हिस्सा नहीं बने तो उर्दू लैब को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन ज़रूर दबा दें। दोस्तों, सबसे पहली चीज़ है दालचीनी और शहद की चाय। ये जुकाम के लिए इंतहाई मुफीद है। एक चाय के चम्मच के मसावी दालचीनी का सफूफ खोलते पानी में 20 मिनट तक ढककर दम देने के बाद इसमें बकदरे जायका शहद मिलाकर दिन भर में 1 से 3 प्यालियां पी जा सकती हैं। साथ ही आम चाय में पत्ती के साथ एक टुकड़ा दालचीनी का डालकर इसे अच्छी तरह जोश दें। जब जायकेदार और सेहतबख्श चाय तैयार हो जाए तो मज़े से चुस्कियां लेकर पी लें। इंशाल्लाह जुकाम से फौरी आराम मिलेगा। दूसरी चीज है लहसुन। नज़ला, जुकाम और खांसी में लहसुन को जादुई टॉनिक माना जाता है जो न सिर्फ खूब बलगम खारिज करता है बल्कि इससे गले और गदूद का वर्म भी कम हो जाता है। लहसुन को पीसकर शहद में मिलाकर खाने से अफाका होता है। इसी तरह मौसम बदलते ही छोटे बच्चे फौरन ही नज़ला, जुकाम, खांसी और ठंड की लपेट में आ जाते हैं। अक्सर माएँ आज भी दवाओं की बजाय पुराने जमाने के ज़ूद असर आजमूदा टोटके तो इस्तेमाल करती हैं, लेकिन छोटे बच्चों को भाप देने से घबराती हैं। हालांकि भाप नज़ला जुकाम में जादुई असर रखती है। इसका आसान तरीका यह है कि किसी जग या बाल्टी में उबलता हुआ पानी डालकर माँ बच्चे को लेकर इसके करीब बैठ जाए तो बच्चे तक बआसानी भाप के असरात पहुंच जाएंगे। लाजिम है कि कमरे का दरवाजा और खिड़कियां बंद हों ताकि हवा का गुजर ना हो सके। अब आपको 4 ऐसे नुस्खे बताते हैं जो आप घर में बआसानी तैयार कर सकते हैं। इसमें सबसे बेहतरीन नुस्खा, जो छोटों और बड़ों दोनों के लिए यकसा मुफीद है, वो ऊपर बयान किया जा चुका है, यानी भाप लेना। भाप में सांस लेने से नाक से हलक तक का अंदरूनी हिस्सा नज़ले की रतूबत से साफ हो जाता है। इसके अलावा नाक की बंदिश से होने वाली घुटन और बेचैनी दूर हो जाती है। साफ पतीली में 3/4 पानी भरकर इसे उबाल लें, फिर एहतियात से उतारकर मेज पर रखें। सर को साफ कपड़े या तौलिए से लपेटकर भाप की तरफ चेहरा झुकाकर इसमें गहरे सांस लेते रहें। पानी में सफेदे के तेल की चंद बूंदें शामिल कर ली जाएं तो नाक खुलने और वायरस खत्म होने का अमल और भी मौसर हो जाता है। सफेदे के दरख्त के ताज़ा पत्तों से भी ये काम लिया जा सकता है। खोलते पानी में इसकी मुट्ठी भर पत्ते शामिल कर लें। इस अमल से नाक खुलने के अलावा गले की खराश और खांसी को भी आराम मिलता है और नज़ले के हमले का मुकाबला करने में आसानी हो जाती है। ये अमल 5 से 10 मिनट तक करें। इसके अलावा दूसरा नुस्खा यह है कि एक दरमियाने साइज का सेब ले लें, सुर्ख या सब्ज, दोनों सेब ले सकते हैं। फिर 1 चम्मच लौंग ले लें। इसके बाद लौंग डंडी की तरफ से सेब पर तरतीब के साथ लगा दें। सिर्फ सेब या लौंग के मुतफरिद दर्जनों फवायद हैं और मुश्तरका तो मजीद इजाफा हो जाता है। लौंग से सारे सेब को पुर करके रात को किसी कपड़े में बांधकर ओस में रख दें। सुबह इसे फ्रिज में रख दें। इसी तरह 3 से 4 दिन रात को इसे ओस में रखना है और दिन को फ्रिज में रखना है। इसके बाद लौंग सेब से निकाल लेने हैं और सेब खा लेना है। अगर घर के 2 अफराद को जुकाम वगैरह की शिकायत है तो दोनों आधा आधा सेब भी खा सकते हैं। अब जो लौंग हमने सेब में से निकाले हैं उन्हें धूप में खुश्क करके पीस लें और उसमें बराबर मिकदार में काली मिर्चें भी शामिल कर लें और फिर आधा कप शहद मिलाकर अच्छी तरह मिक्स कर दें। यह एक बेहतरीन किस्म की माजून तैयार हो जाएगी। घर में किसी बड़े का गला खराब है, बोलने में मुश्किल पेश आ रही है या नज़ला जुकाम की शिकायत है तो थोड़ी सी ये माजून चाट लें। अगर किसी का बीपी लो है तो 1 चम्मच माजून को नीम गर्म पानी में डालकर पिएं। अगर छोटे बच्चे को गले का कोई मसला है तो 1 चुटकी लौंग और काली मिर्च का सफूफ लें। इसमें 1 चम्मच शहद डालकर इसे वक्फे वक्फे से बच्चे को चटाएं। इंशाल्लाह ये गले के तमाम अमराज में बहुत फायदा देगा। और इसके अलावा छाती पर बलगम का जम जाना, सांस में तकलीफ होना या सांस का उखड़ उखड़ के आना, कह आना, ये माजून इन सब के लिए दवा का काम करता है। आप ये नुस्खा बनाकर घर में रख लें। जब भी घर वालों में या अजीजों अकारिब में कोई इन मज़कूरा अमराज में मुब्तला हो तो ये इस्तेमाल करवाएं। इंशाल्लाह बहुत फायदा देगा। तीसरा नुस्खा, ये कम खर्च और आजमूदा देसी इलाज
जिसे दुनिया भर में सुनहरी पेस्ट कहा जाता है, आपको डॉक्टर की लंबी चौड़ी फीसों और महंगी दवाइयों से भी बचाएगा। इसका अहम तरीन जुज हल्दी है, जिसके तिब्बी फवायद का तो तिब्बे कदीम और जदीद के माहिरीन भी एतराफ़ करते हैं, बल्कि इसे मुख्तलिफ बीमारियों में इस्तेमाल का मशवरा भी देते हैं। इस सुनहरी पेस्ट को बनाने के लिए आपको जिन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी: हल्दी पाउडर 60 ग्राम, 250 मिलीलीटर पानी यानी 1 गिलास, पिसी हुई काली मिर्च 3 चाय के चम्मच, जैतून या नारियल का तेल 70 मिलीलीटर यानी तकरीबन 1/3 कप। अब इसको बनाने का तरीका जान लें। एक बर्तन लें और उसमें 1 गिलास पानी डालकर उसे हल्की आंच पर रख दें। कुछ देर गर्म होने दें, लेकिन पानी इतना गर्म ना हो कि उबलने लगे। अब इस पानी में हल्दी पाउडर डालकर चमचे से हिलाते जाएं ताकि 5 से 10 मिनट में पेस्ट बन जाए। वाज़ेह रहे कि चूल्हे की आंच सिर्फ इतनी होनी चाहिए कि पानी गर्म रहे, लेकिन उबलने ना पाए, वरना हल्दी के मुफीद अज्जा ज़ाया हो जाएंगे। पेस्ट बन जाने के बाद इसमें 3 चाय के चमचे पिसी हुई काली मिर्च और 70 मिलीलीटर जैतून या नारियल का तेल शामिल कर दें और इसी तरह हल्की आंच पर इसमें चमचा हिलाते रहें, यहाँ तक कि ये तमाम अज्जा मुकम्मल तौर पर यकजान हो जाएं। अब इसे चूल्हे से उतार लें और ठंडा होने दें। सुनहरी पेस्ट तैयार है, जिसे आप किसी बोतल में बंद करके तकरीबन 2 हफ्ते तक फ्रिज में महफूज रख सकते हैं। अलबत्ता इसके बाद ये काबिल इस्तेमाल नहीं रहेगा। अब इसका तरीका इस्तेमाल जान लें। इस सुनहरी पेस्ट की 1 से 2 खाने के चमचों जितनी मिकदार रोजमर्रा खानों के साथ चटनी की तरह खाई जा सकती है। अब आपको आखिरी नुस्खा बताते हैं। इन तमाम नुस्खों में से जो नुस्खा आपको आसान लगे वो बनाकर रख लें और हस्बे ज़रूरत इस्तेमाल करें। इस नुस्खे में जो अज्जा इस्तेमाल होंगे वो ये हैं: 1 गिलास पानी और 1 चम्मच कलौंजी। इसको बनाने का तरीका यह है कि अब एक छोटा सा बर्तन ले लें। अब आप उसमें 1 गिलास सादे पानी का डालें, फिर 1 छोटा चम्मच कलौंजी शामिल कर लें। कलौंजी के फवाइद से तो मुसलमानों का बच्चा बच्चा वाकिफ होता है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है कि कलौंजी मौत के अलावा हर बीमारी का इलाज है। इसकी तासीर गर्म होती है। ये नज़ला ज़ुकाम, खांसी, रेशे और बलगम के अमराज के लिए निहायत मुफीद है। अब आपने करना यह है कि इन दोनों अज्जा को मिक्स करके आप इस बर्तन को दरमियानी आंच में 5 से 7 मिनट चूल्हे पर रखें और इसको पकाएं। 7 मिनट बाद आप इसका ढक्कन ढांप दें और हल्की सी आंच पर दम लगा दें। तकरीबन 3 मिनट तक आप इसको दम पर रखें। कुछ मिनट बाद कलौंजी की चाय तैयार हो जाएगी। इसको किसी कप में डाल लें। रेशे और बलगम से छुटकारा हासिल करने के लिए आपने कलौंजी की ये चाय 10 से 15 दिन रोजाना निहार मुंह पीनी है। कलौंजी की ये चाय मर्द और खवातीन, लड़कियां और लड़के सभी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको पीने से आपका रेशा और बलगम बिल्कुल खत्म हो जाएगी। कम उम्र बच्चों को ये नुस्खा इस्तेमाल ना करवाएं, सिर्फ बड़े लोग ही इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह आपके नाक और मुंह से बहने वाला बलगम बिल्कुल खत्म हो जाएगा। बाज़ औक़ात गले में बलगम अटकने की शिकायत होती है, वो शिकायत भी बिल्कुल खत्म हो जाएगी। प्यारे दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आपको ये मालूमात ज़रूर पसंद आई होंगी और आप इनसे ज़रूर फ़ायदा भी उठाएंगे। तो सदका जारिया की नीयत से इस वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। जज़ाकल्लाह।